हल्दी घाटी का प्रथम सर्ग सुनाऊंगा। वंडोली है यहीं यहीं पर है समाधि सेनापति की, महातीर्थ की यही वेदिका, यही अमर रेखा स्मृति की। एक बार आलोकित करहा यही हुआ था सूर्यास्त, चला यहीं से तिमिर हो गया अंधकार में जग समस्त। आज यहीं इस सिद्ध पीठ पर फूल चढ़ाने आया हूँ, आज यही पावन समाधि पर दीप जलाने आया हूँ, आज इसी छतरी के भीतर सुख दुख गाने आया हूँ, सेनानी कुरचिर समाधि से आज जगाने आया हूँ। सुनता हूँ वह जगा हुआ था जोहर के बलिदानों से, सुनता हूँ वह जगा हुआ था बहनों के अपमानों से, सुनता हूँ स्त्री थी अंगड़ाई अरी के अत्याचारों से, सुनता हूँ वह गरज उठाता कड़ियों की झनकारों से। सजी हुई है मेरी सेना पर सेनापति सोता है, उसे जगाऊंगा विलंब अब महासमर में होता है। आज उसी के चिरता मृत में वह था कहूँगा दीनों की, आज यही पर रुदन गीत में गाऊंगा बलहीनों की। आज उसी की अमर वीरता व्यक्त करूंगा गानों में, आज उसी के रण कौशल की कथा कहूँगा कानों में। पाठक तुम भी सुनो कहानी आंखों में पानी भरकर, होती है आरंभ कथा अब बोलो मंगल कर शंकर। मिहस रही थी प्रकृति हटाकर मुख से अपना घूंघटपट, बालक रही को ले गोदी में धीरे से बदली करवट, परियों सी उतरी रवि किरणों घुली मिली रज कण कण से, खिलने लगे कमल दिन करके स्वर्णिम करके चुंबन से, मलिया नील के मृदु झोंकों से उठी लहरियों सरसर में, रवि की मृदुल सुनहली किरणों में लगी खेलने निर्जर में। फूलों की सांसों को लेकर लहर उठा मारुत वन वन, कुसुम पंखुड़ियों के आंगन में थिरक थिरक अली के नर्तन। देख रही मैं रूप राशि निज ओशो के लघु दर्पण में, रजत रश्मियां फैल गई गिरी अरावली के कण कण में। इसी समय मेवाड़ देश की कटारियां खनखना उठी, नागिन सी डस देने वाली तलवारें झंझना उठी। धारण कर केसरिया बाना हाथों में ले भाले, वीर महाराणा से ले खिल उठे बोले भोले भोले। विजयदशमी का वासर था उत्सव के बाजे बाजे, चले वीर आखेट खेलने उछल पड़े ताजे ताजे, राणा भी आलेट खेलने शक्ति के साथ चला, पीछे चारण वंश पुरोहित भाला उसके साथ चला। भुजा फड़कने लगी वीर की अनसुकन जतलाने वाली, गिरी तुरंत तलवार हाथ से पावक बरसाने वाली। बतलाता था यही अमंगल बंधु बंधु का रण होगा, यही भयावह रण ब्राह्मण की हत्या का कारण होगा। अब सुकन की परवाह न की वह आज न रुकने वाला था, अहो हमारी स्वतंत्रता का झंडा झुकने वाला था। घोर विपिन में पहुंच गए कातरता के बंधन तोड़े, सिंह जियो के पीछे अपने अपने घोड़े छोड़े। भीषण वार हुए जियो पर तरह तरह के शोर हुए, मारो ललकारो के रव जंगल में चारों ओर हुए। चिता यह वह बाघ शेर वह शोर हुआ खेट करो, छेको छेको हृदय रक्त ले निज बरछे को भेंट करो। लगा निशाना ठीक हृदय में रक्त पगा जाता है वह, चीते को जीते जी पकड़ो रीछ भगा जाता है वह। उड़े पखेरु बाग गए मर्ग वैसे सशक सियार भगे, क्षण भर थमकर भगे मत गज हिरण हार के हार भगे। नरम हृदय कोमल मृग छोने डोंक रहे थे इधर उधर, एक प्रलय का रूप खड़ा था मेवाड़ी दल गया जिधर। किसी कंदरा ने से निकला है झाड़ी में फंस गया कहीं, दौड़ रहा था दलदल में धस गया कहीं। लच कीली तलवारें कहीं पर उलझ उलझ मुड़ जाती थी, टाप गिरी गिरी कठिन शिक्षा पर चिंगारी उड़ जाती थी। है के दिन दिन झंकारों से भीषण धनु टंकारों से, कोलाहल मच गया भयंकर मेवाड़ी ललकारों से। एक केसरी सोता था वन के गिरी ग्रह के अंदर, रोओं की दुर्गंध हवा से फैल रही थी उधर उधर। सिर के केसर हिल उठे जब हवा झुरकती थी झुरझुर, फैली थी टांगे अवनी पर नासा बजती थी गुरगुर। निश्वासों के साथ लार थी गलफर से चूती तर तर, खून सने तीखे दांतों से मौत कांपती थी दर दर। अंधकार की चादर ओढ़े निर्भय सोता था नाहर, मेवाड़ी जनमृग्या से कोलाहल होता था बाहर। कलकल से जग गया केसरी अलसाई आंखें खोली, झुंझलाया कुछ गुर्राया जब सुनी शिकारी की बोली। पुर गुरजराता पुनः सो गया नाहर वह आज़ादी से, तनिक न की परवाह किसी की रंचक डसाना नवादी से। पर कोलाहल किलकारों पर किलकारे, उसके कानों में पड़ी थी ललकारों पर ललकारे। सो न सका उठ गया कोर से अंगड़ाकर तन झाड़ दिया, हिलस उठा गिरी ग्रह जब
नीचे मुख पर चिंगाड़ दिया। शिला शिला फट उठी, हिले तरु टूटे, व्योम वितान गिरे। सिंहनाद सुनकर भय से जन चितपट उत्थान गिरे। धीरे धीरे चला केसरी, आंखों में अंगार लिए, लगे घेर घोरने राजपूत, भाला बरछी तलवार लिए। वीर केसरी रुका नहीं उन क्षत्रिय राजकुमारों से, डरा उनकी बिजली से गिरने वाली तलवारों से। छका दिया कितने जन को, कितने को लड़ना सिखा दिया। हमने भी अपनी माता का दूध पिया है दिखा दिया। चेत करो तुम राजपूत हो राजपूत, अब ठीक बनो। मौन मौन कह दिया सभी से, हम सा तुम निर्भीक बनो। हम भी सिंह सिंह तुम भी हो, पाला भी है आन पड़ा। आओ हम तुम्हें आज देख ले, हम दोनों में कौन बड़ा। घोड़ों की गुड़दौड़ रुकी, लोगों ने बंद शिकार किया। शक्ति ने हिम्मत कर बर्छे से उस पर वार किया। आहन की बिगड़ी न बात, एड़ी के भीषण वार की। कठिन तड़ित सा उठा, तड़प उठा, कुछ भाले की परवाह न की। काल सदृश राणा प्रताप झट, तीखा शूल निराला ले। बड़ा सिंह की ओर झपटकर अपना भीषण भाला ले। ठहरो ठहरो कहाँ सिंह को लक्ष्य बनाकर ललकारा। शक्ति सिंह तुम हटो, सिंह को मैंने मारा मारा। राजपूत अपमान न सहते, परंपरा की बानी यही। हटो कहा राणा ने, पर उसकी छाती उत्थान रही। आगे बढ़कर कहा लक्ष्य को मार नहीं सकते हो तुम। बोल उठा राणा प्रताप, ललकार नहीं सकते हो तुम। शक्ति ने कहा तुम बनो हो शूल चलाने वाले तुम। पड़े नहीं हो सकती रम, किसी वीर के पाले तुम। क्यों कहते हो हटो हटो, हूँ वीर नहीं रणधीर नहीं। क्या सीखा है कहीं चलाना, भाला बरछी तीर नहीं। बोला राणा क्या बकते हो, मैंने तो कुछ कहा नहीं। शक्ति सिंह बखरे का यह आखेट तुम्हारा रहा नहीं। राजपूत कुल कलंक, धिक्कार तुम्हारी वाणी पर। बिना हेतु के झगड़े पड़े जो, वज गिर उस वाणी पर। राणा का सत्कार यही यही क्या, बंधु हृदय का प्यार यही। क्या भाई के साथ तुम्हारा है उत्तम व्यवहार यही। अब तक का अपराध क्षमा, आगे को काल निकाला यह। तेरा काम तमाम करेगा मेरा भीषण भाला यह। बात काट कर राणा की यह, शक्ति सिंह फिर बोल उठा मेवाड़ देश इस बार हलाहल घोल उठा। धार देखने को जिसने तलवार चला ली उंगली पर, उस अवसर पर शक्ति वह खेल गया अपने जी पर। बार बार कहते हो तुम, क्या अहंकार है भोले का। ध्यान नहीं है क्या कुछ भी मुझ भीषण रण मत वाले का। राजपूत हो मुझे चाहिए ऐसा कभी सलाह नहीं। तुष्ट रहो या रुष्ट रहो मुझको इसकी परवाह नहीं। रुक सकता है ये प्रताप, मेरे उर का उद्गार नहीं। बिना कुछ युद्ध के अब कदापि है किसी तरह उद्धार नहीं। मुख सम्मुख ठहरा हूँ मैं, रण सागर में लहरा हूँ मैं। होने युद्ध इस विनम्र नरमिया पर, आज बना बहरा हूँ मैं। विष बखेर कर बैर किया राणा से ही क्या लाखों से। लगी बरसने चिंगारी राणा की लोहित आंखों से। क्रोध बढ़ा आदेश बढ़ा, वार न रुकने वाला है। कहीं नहीं पर यही हमारा मस्तक झुकने वाला है। तनकर राणा शक्ति सिंह ने बोला, ठहरो ठहरो तुम ए मेरे भीषण भाला। भाई पर लहरो लहरो तुम, पीने का यही समय इच्छा। बरसोणित पी लो तुम, बड़ो बड़ो अब वक्ष स्थल में घुसकर विजय भी लो तुम। शक्ति सिंह आखेट तुम्हारा करने को तैयार हुआ। लो कर मैं करवाल बचो अब, तो मेरा तुम पर वार हुआ। खड़े रहो भाले ने तन को लून किया। खेद महाराणा प्रताप ने आज तुम्हारा खून किया। देख भक्ति आग क्रोध की, शक्ति सिंह भी क्रुद्ध हुआ। हाँ कलंकी वेदी पर फिर उन दोनों का युद्ध हुआ। कूद पड़े वे अहंकार से भीषण रण की ज्वाला में। रणचंडी भी उठी रक्त पीने को भरकर प्याला में। होने लगे वार हरेक से, एक लिंग प्रतिकूल हुए। मौत बुलाने वाले उनके तीक्ष्ण करसूल हुए। क्षण क्षण लगे पैतरा देने, बिगड़ गया रुख भालों का। रक्षण कौन बनेगा अब इन दोनों रणमत वालों का। दोनों का यह हाल देख वन देवी भी उड़फाड़ रही। भाई भाई के विरोध से कांप उठी मेवाड़ मही। लोग दूर से देख रहे थे भैसे उनके वीरों को, किंतु रोकने की न पड़ी हिम्मत उन राजकुमारों को। दोनों की आंखों पर पर्दे पड़े मोह के काले थे। राजवंश के अभी अभी दो दीपक बुझने वाले थे। अब तक नारायण ने देखा लड़ते भाई भाई को। रुको रुको कहता दौड़ा, कुछ सोचा मान बड़ाई को। कहा डपट कर रुको जाओ, यह सिसोदिया कुल धर्म नहीं। भाई से भाई का रण यह क्रम वीर का क्रम नहीं। राजपूत कुल के कलंक, अब लज्जा से तुम झुक जाओ। शक्ति सिंह
तुम रुको रुको राणा प्रताप तुम रुक जाओ। चतुर पुरोहित की बातों की दोनों ने परवाह न की। आहो पुरोहित ने भी निज प्राणों की रंचक चाहने की। उठा लिया विकराल छुरा सीने में मारा ब्राह्मण ने। उन दोनों के बीच बहा दी सोनी धारा ब्राह्मण ने। वन का तन रंग दिया रुधिर से दिखा दिया है त्याग। यही निज स्वामी के प्राणों की रक्षा का है अनुराग। यही ब्राह्मण था वह ब्राह्मण था हित राजवंश का सदा किया। निज स्वामी का नमक हृदय का रक्त बहाकर अदा किया। जीवन चपला चमक दमक कर अंतरिक्ष में लीन हुई। अहो पुरोहित की अनंत में जाकर ज्योति विलीन हुई। सुनकर ब्राह्मण की हत्या उत्साह सभी ने मंद किया। हाहाकार मचा सबने आखेट खेलना बंद किया। खून हो गया का जंगल में शोर हुआ। धन्य धन्य है धन्य पुरोहित यह रव चारों ओर हुआ। युगल बंधु के दृग उपने को लज्जा पट से ढांप उठे। रक्त देखकर ब्राह्मण का सहसा वे दोनों कांप उठे। धर्मवीरु राणा का तन तो भय से कंपित और हुआ। लोगा सोचने ही अहो कलंकित वीर देश चित्तौर हुआ। बोल उठा राणा प्रताप मेवाड़ देश को छोड़ो। तुम शक्ति सिंह तुम हटो हटो मुझसे अब नाता तोड़ो। तुम सिसोदिया कुल के कलंक का हाँ जन्म तुम्हारे व्यर्थ हुआ। हाय तुम्हारे ही कारण यह पातक महानर्थ हुआ। सुनते ही यह मौन हो गया घुट घुट विषपान किया। आज्ञा मानी यही सोचता दिल्ली को प्रस्थान किया। हाय निकाला गया आज दिन मेरा बुरा जमाना है। भूख लगी है प्यास लगी पानी का नहीं ठिकाना है। मैं सपूत हूँ राजपूत मुझको ही जरा यकीन नहीं। एक जगह सुख से बैठ दूँ अंगुल मुझे जमीन नहीं। अकबर से मिल जाने पर हार रजपूती की शान कहा। जन्मभूमि पर रह जाएगा अब नाम निशान का। यह भी मन में सोच रहा था इसका बदला लूंगा मैं। क्रोध हुतासन में आहुति मेवाड़ देश की दूंगा मैं। सिसोदिया में जन्म लिया यद्यपि यह कर्तव्य नहीं। पर प्रताप अपराध कभी क्षंतव्य नहीं। शक्ति सिंह पहुंचा अकबर भी आकर मिला कलेजे से। लगा छेदने राणा को और कूटनीति के त्याजते जैसे। युगल बंधुरण देख क्रोध से लाल हो गया सूरज था। मानो उसे मनाने को अंबर पर चढ़ी थी रज था। किया सुनहला काम प्रकृति ने मकड़ी के मृदु तारों पर। छलक रही थी अंतिम किरणें राजपूत तलवारों पर। धीरे धीरे रंग जमा तक का सूरज की लाली पर। कौवों की बैठी पंचायत तरु की डाली डाली पर। चूम लिया शीश ने झुककर कोई के कोमल गालों को। देने लगा रजत हंसकर सागर सरित नालों को। सिंह हिस्त्र जंतु निकले गद्वर से। घोर लिया गिर जालों को झीलों को। इधर मलिन महलों में आया लाश सौंप कर भीलों को। वंश पुरोहित का प्रताप ने दाह क्रम करवा डाला। देकर घन ब्राह्मण कुल के खाली घर को भरवा डाला। जहाँ लाश थी ब्राह्मण की जिस जगह त्याग दिखाया था। चबूतरा बन गया जहाँ पुराणों का पुष्प चढ़ाया था। गया बंद पर गया नगोरा अपने कुल परिपाटी का। पर विरोध भी कारण है भीषण रलती घाटी का। मेवाड़ तुम्हारी आगे अब हाँ कैसी गति होगी। हाँ अब तेरी उन्नति में क्या पग पग पर यति होगी। पहला सर्ग यहाँ पर समाप्त होता है। श्याम नारायण पांडे जी ने इस कविता को क्या अच्छे से संजोया है। पूरी कविता में वीर रस का